Hello everyone, I welcome you to the YouTube channel of the Maths Trainer. My name is Navjot Singh. In this video, we're going to discuss the UPSC CDS 2023 exam, which was held on 3rd of September, that is yesterday. You all must be knowing that CDS exam is held in three shifts. We have the first exam, second exam and third exam is of elementary mathematics. So in this video, we're going to discuss the answer key of all the 100 questions which were there in the math section. The sequence of the questions will be according to code B. Apart from that, I'll also be discussing each question separately so that you get to know the answer of each and every question. Do subscribe to the channel, The Maths Trainer, for more such videos. We have already uploaded the previous year solutions of UPSC CDS. You can click on the I link above to watch them. Let us begin with the video. So this is the answer key of all the 100 questions from 1 to 100 for code B. If you have code B, you can directly take the screenshot of this particular slide. We have two questions bonus that you can see, the question number 2 and question number 52. According to me, they should be bonus questions. The level of the paper was moderate, okay, neither it was too easy, neither it was too difficult. Let us begin the discussion of all the questions. You can first take a screenshot if you want to for this particular code. The first two questions are based on geometry. A line segment AB is bisected at C and semicircles S1, S2, S3 are drawn respectively on AB, AC and CB as diameters, such they all lie on the same side of AB. Now circle S is drawn touching S1 internally and S2 and S3 externally. So in this question, you have to use Pythagoras theorem. The first question has answered D. In the second question, the answer comes out as 9M equals 8N. So that is why this should be a bonus, because this is not given in any options. Okay. Next two questions based on algebra, you just have to apply componendo and dividendo this type of questions. The answer for third is 1 by m. The answer for fourth is plus minus root of mab. The detailed solution will follow soon. Next two questions are based on linear equations. The total monthly electricity bill for a house consists of sum of two parts proportional to number of rooms and proportional to number of units. So the answer comes out as 20m plus n for fifth question and 440 for the sixth question. Next, it is based on statistics. You are given some weekly wages in rupees, number of workers, one number is unknown, that is K. So K comes out as 15 and the median comes out as 3383. These two questions are based on quadratic equation. The concept is, if the sum of coefficients of the quadratic equation is 0, that is AX square plus BX plus C equals 0 gives A plus B plus C, one root is 1, second root is C by A. So according to that concept, option number A is correct. And in the second one, you just have to put random values of ABC. You'll get only first as correct, second statement will be wrong. Next, it is based on heights and distances. A flagstaff stands on the top of a vertical tower. Three angles are given, alpha, beta, gamma. It is a very simple question. 11th has answer A, h tan gamma equals small h tan beta, and C for the second part, that is D is equal to capital H bracket cot alpha minus cot beta. Next is again on the same concept. You just have to take the random values of theta. So x less than y comes out as the 13th answer. And 14th comes out as h square equal to y square minus x square. Okay. This is a very simple question based on circles. Diameter of the circle is asked in the first part. You are given two parallel chords of 60 cm and 80 cm. The answer comes out as 100 cm. For 16, the answer comes out as tan beta by 2 minus tan alpha by 2 equal to 7 by 12. This is again very simple. This is again a question based on identities and algebra. So px square plus qy square plus rz square, it simplifies as a cube plus b cube plus c cube minus 3abc. So the answer is option number A. In the second question, you just have to put the value from here to here and you have to simplify, the answer comes out as 0. Next two questions are based on surface area and volumes. Two spheres, one above the another, are kept inside a cone. Height of the cone in terms of the radius of bigger sphere and smaller sphere comes out as 2 capital R square upon small r minus r. And by using tan theta, you just get the value of radius, that is 2r square upon r minus r into tan theta. Okay, sare options yahan se tan theta se multiply karke diye hue hain, to simple question hai kafi. How many real roots does the equation have? To isko squaring karenge, jo bhi answer aayega usko put back karke check karenge, answer aayega two solutions. Next, this is question based on identities. You have to take the root twice, the answer will be 4. X ki power 1 by 4 aata hai, 2 plus root 3. Now we have this question number 23. Then let L be the LCM, H be the LCF of two numbers. The ratio of L and H are given. If the sum of two numbers is 45, then what is the product of two numbers? This question can be done by hit and trial by checking the options. But since it is given that cannot be determined due to insufficient data, that option will be correct. Okay. Next is a simple question.
based on speed, distance and time, the answer is 8 kilometer. We have an exponential equation in 25, 3 power x minus 1 plus 3 power 3 minus x equal to 6. Take 3 power x equal to t, we'll get the answer, then put it over here, we'll get the value as 4. I think x comes out to be equal to 2. Okay, this is again question based on algebra, you just simplify everything. X upon y comes out to be a cube minus b cube upon a cube plus b cube, then apply componendo and dividendo. Answer is minus 2b cube. Then we have next question, which of the following is a factor of? Now you have to see that this is a cube plus b cube minus 3abc plus c cube. So again using the identity, you can get the factor. Second one is based on logarithm, characteristics and mantissa. You have to take the log on both sides, put the value of log 2 and get the answer as 209 point something. तो आंसर जाएगा 210. 29 एंड 30, इधर आप वैल्यूज पुट करके कर सकते हैं, ए बी सी डी की वैल्यू 1 2 3 4, आंसर आ जाएगा ए एक्स प्लस बी. इधर भी आप वैल्यूज पुट करके कर सकते हैं. वंस अगेन लेट अस से ए एंड बी इक्वल्स टू 1, सो वी हैव द आंसर एज 2. क्वेश्चन नंबर 31 बेस्ड ऑन आइडेंटिटी, वंस अगेन द आंसर सिंप्लीफाइज टू बी 1. देन दिस इज बेस्ड ऑन फैक्टर थ्योरम, यू हैव द प्रोडक्ट ऑफ ऑल द रूट्स इक्वल टू माइनस 1, सो एक्स प्लस 1 विल बी द लास्ट फैक्टर. ओके, then we have two digit number such that sum of the number and number obtained by reversing the digits is 55. So you can say that 11x plus 11y is 55. यहाँ से एक equation आ जाएगी, further एक और equation आएगी, answer आएगा 5050 और उसका उल्टा होगा 055. Next it is a simple question, a plus b दिया है, b plus c दिया है, c plus a दिया है, add कीजिए 2a plus b plus c आ जाएगा, उसका half पूछा हुआ है तो 4 days आ जाएगा. Next a person borrows 10,000 at 12% interest पर एनम कंपाउंडेड क्वार्टरली फॉर 9 months, तो 1/4 हो जाएगा आपका इंटरेस्ट रेट और 3 बार आपको फैक्टर से मल्टीप्लाई करना है. आंसर इज 927.27. क्वेश्चन नंबर 36 इज अ वेरी गुड क्वेश्चन, इसमें अगर आप a इक्वल टू b डालते हैं तो या तो साइन थीटा 1 आएगा या माइनस 1 आएगा. बाकी ऑप्शंस इसमें इसलिए गलत हैं क्योंकि a लेस देन इक्वल टू b के लिए भी चल जाएगा, बट उसमें a और b नेगेटिव नहीं होने चाहिए. ठीक है, अगर एक उनमें से नेगेटिव हो जाता है तो इक्वेशन गड़बड़ हो जाएगी. सो दैट इज वाई इट इज अ गुड क्वेश्चन, ऑप्शन नंबर ए इज करेक्ट. 3 persons ABC can do together piece of work in 36 days. जो भी क्वेश्चन दी हुई है उसे ABC की इंडिविजुअल वैल्यूज आ जाती हैं, तो दिस इज अ वेरी सिंपल क्वेश्चन, आंसर इज 2. यू जस्ट हैव टू टेक इन 38 इक्वल टू के, ए की वैल्यू के टर्म में, बी की वैल्यू के टर्म में, सी की वैल्यू के टर्म में, उसके बाद आंसर आ जाएगा √355. नेक्स्ट 39, सम ऑफ डेविएशन क्या होता है, सिग्मा एक्स आई माइनस 10n, फिर उसका बाद सिग्मा एक्स आई माइनस 20n, उनका रेशियो दिया हुआ है, वहां से सिग्मा एक्स आई अपॉन एन की वैल्यू आ जाएगी 12. मीडियन निकालना है, यू जस्ट हैव टू सी नंबर ऑफ टर्म्स आर इवन, सो मिडिल टू टर्म्स का मीन होगा वो, तो आंसर आ जाता है 49/2, सो 49 प्लस 5 इज 54. 41 क्वेश्चन इज बिट कंसेप्चुअल, द आंसर इज बोथ 1 एंड 2. इन नेक्स्ट पार्ट यू जस्ट हैव टू आइडेंटिफाई द पेयर्स ऑफ ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी, तो आप 2 बार आइडेंटिटी लगाएंगे, उसको सॉल्व करेंगे, सारे टर्म्स कट जाएंगे, बचेगा आपके पास सिर्फ ए डी इक्वल टू बी सी. ओके, दिस इज अ सिंपल क्वेश्चन, स्क्वायर एंड एड बोथ द इक्वेशंस, 43, आंसर आ जाएगा -3 और +3, तो +3 ऑप्शन में नहीं है. दिस इज अ वेरी गुड क्वेश्चन 44, इसको आप छोड़ सकते हैं क्योंकि काफी टाइम लेता है एग्जाम में. द आंसर इज 3 children, द डिटेल सोल्यूशन विल बी फॉलोइंग सून. 45, इसको आप ऑब्वियसली x इक्वल टू 0 डाल के कर सकते हैं क्योंकि सारे ऑप्शन कॉन्स्टेंट हैं, सो आंसर इज 13. नेक्स्ट क्वेश्चन ऑल्सो यू कैन ट्राई इट बाई हिट एंड ट्रायल, और यू कैन से cot theta comes out to be equal to √3 और 1, सो theta इज ऑब्वियसली 30 degree. 47 इज also सिंपल, tan a into tan b equal to 1 means a plus b equal to 90 degree, सो 6 theta इज π/2, theta इज π/12. फर्दर दिस इज tan x equal to a by b, इसको आप ट्राइंगल बनाइए, sin x की वैल्यू निकालिए, सिंपली आ जाएगी √2 into sin theta plus cos theta. ओके, वेरी सिंपल. क्वेश्चन नंबर 49, यू जस्ट हैव टू ब्रेक इट into 4 factors. थीटा जो है वो 0 से π/2 ओपन इंटरवल में है, तो एक तो वैल्यू इसकी π/2 ही आती है, तो वो रिजेक्ट हो जाएगी, तो इसका सिर्फ और सिर्फ एक ही सॉल्यूशन आता है, दैट इज सम रूट वाली वैल्यू. ठीक है, नेक्स्ट जो है इसमें आप डायरेक्टली आप लिख सकते हैं, लेट अस से x इक्वल टू cos थीटा एंड y इक्वल टू sin थीटा, तो आंसर आ जाएगा 1. ओके, फॉर द नेक्स्ट 10 questions वी हैव द फॉलोइंग instructions, रीड देम केयरफुली. मार्क ऑप्शन ए इफ क्वेश्चन कैन बी answered बाय यूजिंग वन ऑफ द स्टेटमेंट्स अलोन but cannot be answered by using other statement alone. Okay, mark option B if the question can be answered by using either statement, chahe aap statement 1 le le, chahe aap statement 2 le le, kisi bhi ek se answer ho jayega. Mark C if the question can be answered by using both statement together but cannot be answered by using either statement alone, matlab ki
आप दोनों स्टेटमेंट यूज करेंगे तभी आपका आंसर रहेगा, और डी ऑप्शन तब जब दोनों यूज करके भी आंसर नहीं आ रहा। इसमें है m इक्वल्स टू दिस, n इक्वल्स टू दिस, क्वेश्चन पूछ रहा है कि क्या m n से बड़ा है। तो पहली बात तो इसमें ये समझो कि m n से बड़ा होना जरूरी नहीं है, m n से छोटा भी हो गया तो भी हम इस क्वेश्चन को आंसर कर पा रहे हैं, यानी कि इसका आंसर नो हो जाएगा। तो फर्स्ट स्टेटमेंट से इसका हो पा रहा है, सेकंड से नहीं हो पा रहा, सो आंसर इज ऑप्शन ए। सेकंड, दिस इज अ वेरी सिंपल क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 52 जो है वो बोनस है, इसलिए क्योंकि ये कॉन्सेप्ट है कि अगर एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन के रियल कोएफिशिएंट्स हैं और उसका एक रूट है पी प्लस रूट क्यू अपॉन आर की फॉर्म में, तो दूसरा होगा पी माइनस रूट क्यू अपॉन आर की फॉर्म में, ना तो स्टेटमेंट वन की जरूरत ना तो स्टेटमेंट टू की जरूरत। तो इसका दूसरा रूट हो जाएगा माइनस फोर प्लस रूट टेन बाय टू। द क्वेश्चन कैन बी आंसर्ड विदाउट यूजिंग एनी ऑफ द स्टेटमेंट्स गिवन, दैट इज वाई इट इज अ बोनस क्वेश्चन। नेक्स्ट, ये जो है दोनों स्टेटमेंट मिला के यूज होते हैं तब आपका आंसर आता है, तो आंसर इज ऑप्शन सी 54। इसमें भी आप इधर स्टेटमेंट से आंसर कर सकते हैं, ठीक है, फर्स्ट का आंसर आएगा येस, सेकेंड का आएगा मे और मे नॉट बी। फर्दर 55 में जो रेशो वाला क्वेश्चन है, इसमें भी आप दोनों इक्वेशंस को सिंप्लीफाई कीजिए, सब्ट्रैक्ट कीजिए, उससे एक्स और वाई और जेड की रेशो आ जाती है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ये जो है ये भी दोनों स्टेटमेंट को यूज करके दिया जा सकता है, तो आंसर अगेन ऑप्शन सी। दिस इज क्वेश्चन 56। 57 है, इज द एवरेज ऑफ लार्जेस्ट एंड द स्मॉलेस्ट ऑफ फोर गिवन नंबर्स ग्रेटर देन द एवरेज ऑफ फोर नंबर्स। तो इसमें ए बी सी डी आप चार नंबर्स लीजिए इंक्रीजिंग ऑर्डर में, दोनों स्टेटमेंट्स इंडिपेंडेंटली से आपका आंसर आ जाएगा, तो ऑप्शन बी। नेक्स्ट इज ए माइनस बी प्लस सी ग्रेटर देन ए प्लस बी माइनस सी। स्टेटमेंट वन और स्टेटमेंट टू दोनों को यूज करके आप ये आंसर नहीं कर सकते, ठीक है, तो आंसर इज डी। 59 में दोनों को जोड़ दीजिए, 7 प्लस 3 10, 6 प्लस 8 14, 5 प्लस 7 12, तो उसका 3 बाय 2 टाइम्स करके आंसर आएगा, तो बोथ स्टेटमेंट को यूज करके आप आंसर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्या है, इसमें दोनों में से कोई भी एक स्टेटमेंट को यूज करके आप आंसर कर सकते हैं, वेरी सिंपल क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 61 इज सिंपलेस्ट क्वेश्चन ऑफ सर्फेस एरिया एंड वॉल्यूम्स। इस एक स्फीयर आपने डिप किया उससे कितना रेजिन वॉल्यूम होगा, दोनों की वॉल्यूम को इक्वल कर देंगे, 5/3 सेंटीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन इज ऑल्सो वेरी सिंपल, फर्स्ट स्टेटमेंट इज करेक्ट, सेकंड इज रॉन्ग। ओके, बिकॉज सेकंड स्टेटमेंट आई थिंक सेंस ही नहीं बन रहा है इसका, इफ टू साइड्स ऑफ अ पेयर ऑफ ऑपोजिट साइड्स, आई डोंट थिंक व्हाट दे आर ट्राइंग टू से। 63, इन दिस क्वेश्चन द फर्स्ट टू टर्म्स विल कम आउट एज हाफ इंटू ए माइनस बी का स्क्वायर प्लस बी माइनस सी का स्क्वायर प्लस सी माइनस सी का स्क्वायर प्लस 3 इंटू एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर प्लस जेड स्क्वायर। तो सम ऑफ टू डिफरेंट स्क्वायर शुड बी 0, सो दैट मीन्स ए इक्वल टू बी इक्वल टू सी आएगा और एक्स इक्वल टू वाई इक्वल टू जेड इक्वल टू 0 आएगा, दैट इज ऑप्शन सी। 64, दिस इज अगेन अ वेरी सिंपल क्वेश्चन, ठीक है, तो इसका आंसर है 5√11/13, यू जस्ट हैव टू कैलकुलेट द एरिया इन टू डिफरेंट वेज। 65 इज वेरी सिंपल, पी क्यू आर एस टी का मीन दिया है तो उनका सम आ जाएगा, पी आर टी का मीन दिया है उनका सम आ जाएगा, माइनस करके क्यू एंड एस का सम आ जाएगा, डिवाइड बाय 2, आंसर 340। नेक्स्ट एक पैराग्राफ है, पांच क्वेश्चन है इसमें, सात लोग हैं इसमें हमारे पास ए से लेकर जी तक, उनके वेट और एज के बारे में कुछ कुछ इन्फॉर्मेशन दी है, तो जो इस पूरे पैराग्राफ का समरी है वो यहाँ पे है, ए बी सी डी ई एफ जी, एज 6, 12, 10, 18, 16, एफ की एज नहीं निकल पा रही, जी 14 है, वेट है 15, 25, 25, 40, 36, 32, 28, ठीक है, डीज एज 18, एवरेज एज ऑफ बी सी डी ई जी कैलकुलेट करेंगे 12 आ जाएगी। उसके बाद 68, डिफरेंस बिटवीन वेट्स ऑफ जी एंड सी, तो जी का है 28 और सी का है 25, 3, एवरेज वेट, सम ऑफ वेट है 201, तो 201/7, विच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स आर करेक्ट, सो एज ऑफ एफ कैन नॉट बी डिटरमाइंड, बिल्कुल सही है, एवरेज ए वेट ऑफ डी एंड एफ, डी और एफ का एवरेज वेट हो जाएगा आपके पास 36, इज इक्वल टू वेट ऑफ ई, बिल्कुल सही है, द वेट डिफरेंस इज मैक्सिमम फॉर डी एंड ए, सबसे ज्यादा वेट डी का है, सबसे कम वेट ए का है, तो वेट डिफरेंस मैक्सिमम इनके लिए होगा, आंसर इज ऑप्शन नंबर डी। ओके, सो द आंसर फॉर दीज फाइव क्वेश्चन विल बी डी ए बी ए डी। नेक्स्ट, पेंडुलम स्विंग्स थ्रू एन एंगल ऑफ 9 degrees एंड इट्स एंड डिस्क्राइब्स आर्क ऑफ लेंथ 14.3 सेंटीमीटर, एल इक्वल टू आर थीटा, द डेफिनेशन ऑफ रेडियन सिस्टम, द आंसर इज ऑप्शन नंबर बी। 72, अगेन अ सिमिलर क्वेश्चन, यू हैव टू रीड द स्टेटमेंट केयरफुली एंड वर्क अकॉर्डिंगली, डिटेल्ड सॉल्यूशन विल फॉलो, आंसर इज 29 meters। 73, दिस इज अगेन अ वेरी सिंपल क्वेश्चन, यू जस्ट हैव टू फॉर्म ए प्लस बी इंटू ए माइनस बी इन टू डिफरेंट फॉर्मेट्स, द आंसर इज ऑप्शन नंबर बी, -4b² c². 74 में आपको एक वैल्यू दी हुई है, दूसरी पूछी हुई है, तो कांस्टेंट लेने की जरूरत नहीं है, क्यूब रूट ऑफ एक्स इंटू स्क्वायर रूट ऑफ वाई फर्स्ट पार्ट इक्वल टू क्यूब रूट ऑफ एक्स इंटू स्क्वायर रूट ऑफ वाई सेकेंड पार्ट, आंसर आ जाएगा आपका 24। नेक्स्ट टू क्वेश्चन बेस्ड ऑन सर्फेस एरिया एंड वॉल्यूम्स, द फर्स्ट वन इज सिंपल, आंसर इज 28%,
सिक्स एट और टेन को मिला के 12 सेंटीमीटर का आपके पास एक स्फीयर बनेगा, उसका सरफेस एरिया निकाल के माइनस कर देंगे। नेक्स्ट है आपके पास वॉल्यूम कन्वर्जन का क्वेश्चन, वेरी सिंपल। जो इनर रेडियस है वो 4 आ जाएगा और आउटर रेडियस 5 है, तो थिकनेस 1 हो जाएगी। 77 में आप 100, 200, 300 एज्यूम करके कर सकते हैं, द आंसर विल कम आउट एज 203:157। नेक्स्ट में जो है आपका फर्स्ट पार्ट को फैक्टराइज करना आना चाहिए, एक्स क्यूब प्लस वाई क्यूब इंटू एक्स क्यूब माइनस वाई क्यूब गिवज यू एक्स पार 6 माइनस वाई पार 6, जो फर्स्ट टर्म है वो उसका फैक्टर आ जाता है। 79 एंड 80 अगेन बेस्ड ऑन एलजेब्रा एंड ट्रिग्नोमेट्री रिस्पेक्टिवली। इसमें आपको फिर से वही करना है जैसे फर्स्ट टर्म है, एक्स माइनस ब्रैकेट 5 + z का होल स्क्वायर अपॉन नीचे जाएगा एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर माइनस जेड स्क्वायर, तो फैक्टर्स क्रिएट करेंगे, एक टर्म कैंसिल हो जाएगी, उसके बाद एलसीएम ले लेंगे, आंसर आ जाएगा 2x अपॉन एक्स प्लस वाई माइनस जेड। क्वेश्चन नंबर 80 इज बेस्ड ऑन AMGM, टेन ए प्लस 1/10 इक्वल टू 2, तो टेन ए की वैल्यू 1, सबका सम n माइनस 1। 81, व्हाट इज द रेडियस ऑफ स्फीयर पासिंग थ्रू द कॉर्नर्स ऑफ क्यूबॉइड विद एजेस 8, 12, 24, तो लेंथ ऑफ लॉन्गेस्ट डायगनल आपको निकालनी होती है, तो आपका 28 आ जाएगा, उसका हाफ हो जाएगा आपका रेडियस, दैट इज 14। नेक्स्ट 82, लैम्प शेड इज इन शेप ऑफ पार्ट ऑफ अ कोन, तो फर्स्ट टर्म का क्वेश्चन है, सिंपल सिमिलैरिटी ऑफ ट्राइंगल्स लगाएंगे, आंसर आ जाएगा 18। दिस इज अ गुड क्वेश्चन 83, इसमें पूछा गया कि कितने सालों में पैसा 100 गुना हो जाएगा 20% कंपाउंड रेट ऑफ इंटरेस्ट पे, और लॉग यूज करके क्वेश्चन होता है, तो 25 पॉइंट समथिंग वैल्यू आती है, तो 26 आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 84, द कॉर्नर्स ऑफ एन इक्विलेटरल ट्रायंगुलर प्लेट वर कट इन सच अ मैनर दैट इट फॉर्म्स अ रेगुलर हेक्सागोनल प्लेट, तो 1/3, 1/3 और 1/3, यानी कि 1/9 एरिया तीनों तरफ से कट जाएगा, तो आंसर आ जाएगा 3:2। ओके 85, एल इक्वल टू आर थीटा के ऊपर बेस्ड है, पहला एंगल छोटा है तो लेंथ बड़ी होगी, 5:4, ध्यान से करेंगे इसको। 86 में एक ही कॉन्सेप्ट लगेगा कि DEF का जो एरिया वो 1/4 है ABC के एरिया के, हीरोन्स फॉर्मूला लगा के एरिया निकालेंगे, आंसर आ जाएगा 31.5। अ ट्रायंगल हैज साइड्स इतना, व्हाट इज द लेंथ ऑफ स्मॉलेस्ट ऑल्टीट्यूड, अगेन हीरोन्स फॉर्मूला के ऊपर बेस्ड है, 11.2 इज द आंसर। द सर्कमफेरेंस ऑफ अ सर्कल एक्सीड्स द डायमीटर, 2πr - 2r की वैल्यू दी हुई है, 2r कॉमन ले लेंगे, वही हमारा आंसर है, दैट इज ऑप्शन नंबर डी 7.84। इन क्वेश्चन नंबर 89 यू कैन एज्यूम द परपेंडिकुलर एंड बेस हैज एक्स एंड वाई, फिर ए बी डबल कर दी यानी कि 2x, बी सी ट्रिपल कर दी यानी कि 3y, वहां से x और y की वैल्यूज आ जाएंगी, दो इक्वेशन दो वेरिएबल, आंसर इज 9 सेंटीमीटर। फर्दर, व्हाट इज द एरिया ऑफ रीजन बिटवीन टू कंसेंट्रिक सर्कल इफ कॉर्ड ऑफ आउटर सर्कल इज द टेंजेंट ऑफ द इनर सर्कल, अगेन वेरी सिंपल क्वेश्चन, जस्ट आपको पाइथागोरस थ्योरम यूज करके आंसर आ जाएगा, आंसर इज 154। 91, बेस्ड ऑन ट्रिग्नोमेट्री यू कैन यूज योर आइडेंटिटीज, ए क्यूब प्लस बी क्यूब अपॉन ए प्लस बी का फॉर्मूला आता है, और सेकेंड में भी साइन पार 6 प्लस कॉस पार 6 का फॉर्मूला होता है, तो दोनों स्टेटमेंट हैं करेक्ट। नेक्स्ट इसमें है 7 sin π 4 प्लस 9 cos π 4 प्लस 42 sin²θ = 16, इसको सॉल्व करना थोड़ा मुश्किल है, हिट एंड ट्रायल से जा सकते हैं, थीटा कम्स आउट एज 30 डिग्री। 93, दिस इज अ सिंपल क्वेश्चन, एक आइसोसेलेस ट्रायंगल के तीनों तरफ बार स्क्वायर बना दिए, तो हाइट इज h, बेस इज 2a, तो आपकी दोनों साइड्स आ जाएंगी h और a के टर्म में, फिर उस स्क्वायर का एरिया आ जाएगा, इन तीनों को ऐड करके प्लस एरिया ऑफ ट्रायंगल भी करना है, ध्यान से करिएगा, आंसर इज ऑप्शन बी 6a² + 2h² + h। पी इज अगेन यू कैन पुट द वैल्यूज, द आंसर कम्स आउट एज 1। ओके यू कैन टेक ए बी सी एज 1, 2, 3। 95, विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ फैक्टर ऑफ, नाउ दिस अगेन वी हैव टू लुक -b² - c² + 2bc, माइनस कॉमन लेंगे, बी माइनस सी का होल स्क्वायर बन जाएगा, फिर से आप फैक्टर कॉमन ले सकते हैं, डी ऑप्शन। 96 इज अ वेरी यूनिक क्वेश्चन, इसके रूट्स ही ए और बी हैं, ठीक है, तो a² + b² और a² b² जो है वो कोएफिशिएंट्स हो जाएंगे, x² - sx + p = 0 यूज करके आप इक्वेशन का आंसर कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 97, यू नो हाउ टू डू दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन, जस्ट गो थ्रू हिट एंड ट्रायल, यू कैन पुट x = 1, तो 1 = 1 आ जाएगा, इसमें 1² - 3 + 2 0 हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट इज अ सिंपल क्वेश्चन बेस्ड ऑन स्पीड टाइम डिस्टेंस, यू हैव द आंसर एज 62.5। लास्ट टू क्वेश्चन ऑफ दिस पेपर, 99 है, पर्सन बॉट एन आर्टिकल एंड सोल्ड इट एट प्रॉफिट ऑफ 20%, अगर उसने 20% कम पे खरीदा होता तो उसका प्रॉफिट कितना होता, तो CP 100, SP 120, NEW CP 80, तो 50%। फिर उसके बाद ये जो क्वेश्चन है इसमें आप अगेन यू कैन टेक द वैल्यूज और यू कैन सिंपली एक्सपैंड इट, इट विल कम आउट एज आई थिंक 4s² - 4s² + AB + BC + CA, सो दैट इज द आंसर ऑप्शन नंबर बी। विद दिस वी कम टू द एंड ऑफ दिस पर्टिकुलर वीडियो, the detailed solutions of the selected questions of this paper will follow very soon.
Till then, goodbye, take care, keep studying, and all the best.